अरे भाई वो देखो गाड़ी पास पीछे पीछे कुछ पीछे खड़ा है वहाँ। कुछ तो है वहाँ पर। कोई आदमी हो सकता है क्या? ओ भाई आवाज आ रही है यार। आवाज आ रही अभी है यार काफी खतरनाक आवाज यार। कहाँ से आ रही है? बाहर से आ रही है। आवाज बाहर से आ रही है। अजीब आवाज यार, दम आवाज एकदम देखो अजीब आवाज यार। कुछ आवाज आई ना? हाँ क्लियर आवाज आई थी। पता नहीं किस चीज की आवाज यार। ऐसे कोई से जैसे कोई जानवर की आवाज यार, इस तरह की आवाज आ रही है यार। फिर हम लोग यहाँ पहुंचे। वो देखो कुछ अजीब ही आवाज आ रही है। कोई जानवर भी हो सकता है यार। 12 बजने वाला है यार। 11:40। हम लोग भी इतनी रात को यार अभी यहाँ पे पहुंचे। अजीब सी आवाज आई, कोई जानवर हो या कुछ भी हो, कुछ समझ नहीं आया, लेकिन आवाजें एकदम क्लियर सुना रही है। तब हम लोग कैमरा, अभी हम लोग काफी अंदर चलने वाले थे यार, लेकिन हम लोग काफी अंदर आ भी चुके हैं। लमसम 3 किलोमीटर जंगल के अंदर कुछ अजीब सी आवाज ऐसी आई, कोई जानवर, लेकिन कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ऐसा लग रहा है कोई जानवर है। बाहर निकलते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन सावधान रहना। लाइट लगेगा। चलो बाहर निकल, क्योंकि किस चीज के बारे में ये चीज क्लियर नहीं हो पा रहा है क्या चीज हो यार। चल देखते हैं। चलो आवाज आई कहाँ से यार? एकदम क्लियर आवाज थी यार, लेकिन कुछ भी समझ नहीं आ रहा। कुछ है कि कुछ नहीं। आखिर आवाजें क्या थी यार? काफी बड़ा जंगल है, हो सकता है कि कोई जंगली जानवर भी हो सकता है ना, कुछ भी हो सकता है यार। देखो संभाल कर एकदम। हम लोग इतनी दूर से चले आ रहे हैं, ऐसे ही रास्ता है, ऐसी रास्ता हम लोग को भी 3 से 4 किलोमीटर का लमसम हो गया है। ऐसी रास्ता हम लोग चले आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी पहुँचे, जस्ट अजीब सी आवाजें, जैसे कोई जानवर हो या कुछ भी हो सकता है। कुछ कह नहीं सकते क्या किस चीज़ की आवाज़ थी, लेकिन एकदम क्लियर आवाज़ सुनाई दी, जिससे हमारे एकदम पास में कुछ हो, इस तरह की आवाज़ें। लेकिन अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो सावधान आना, क्योंकि ऐसी जगह बिना कुछ नहीं होता है। भाई आवाज आ रही है कोई। कहाँ से आ रही है? शायद इधर से आई शायद। हाँ इसके अंदर तो यार हिम्मत नहीं पड़ेगा हम लोग इसके अंदर चलें। देख रहे हो इसके अंदर कुछ ही हो सकता है इसके अंदर यार, लेकिन जो आवाज़ें अभी आवाज़ें फिर से आई एक बार।
इसके अंदर चलना हिम्मत नहीं है कि इसके अंदर कोई जा सके। फिर हम लोग कोशिश करते हैं जितना हो सकता है। इसके अंदर तो यार कुछ भी हो सकता है हमारे साथ यार। इसके अंदर इतना खतरनाक जंगल कि वो भी अजीब समझे। हम लोग कोशिश करते हैं ना यहाँ से बाहर ही जाते हैं यार। फिर से यार अरे भाई वो देखो गाड़ी पास पीछे पीछे कुछ पीछे खड़ा है वहाँ। कुछ तो है वहाँ पर। कोई आदमी हो सकता है क्या? पता नहीं क्या है। कौन है? कौन है पे? अंदर जा रहा है। हाय कैसी यार जंगल के अंदर गया। वहाँ पे तो क्लियर दिखे यार। तो कोई गाड़ी के पास कोई खड़ा हो यार। उधर ही गया था सामने। इसी जगह था यार। अभी जस्ट दिखा दिया। यहीं पर था एकदम। इधर ही गया था अंदर। कौन है? कौन है यहाँ पे? पता नहीं कहाँ चला गया। इधर ही तो आया था। कौन है यहाँ पे? कौन है? क्या हो सकता है यार? हाँ गाड़ी के अंदर आओ। पता नहीं यार क्या चीज़ था यार, किस चीज़ की आवाज़ आई। ये चीज़ कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है, लेकिन अजीब सी चीज़ पीछे दिखाई दिया। उसके बाद जो आवाज़ें थी अजीब सी आई यार। उसी चीज़ को हो सकता है कि वही चीज़ आवाज़ें हम लोग समझ नहीं पाए ना। इतने खतरनाक जगह पे हम लोग काफ़ी टाइम हो चुका है। 11:28 मतलब 49 मिनट 12 बजने वाले यार। अभी हम लोग को बाहर निकलना भी है। जो लोग हम लोग भी कच्चे किए वाकई में कुछ अजीब था यार वो चीज़। कुछ दिखेगा आगे? हाँ? आगे कुछ गया क्या अभी? आगे वहाँ पे पता नहीं कुछ दिखा तो कुछ नहीं। लगा हमें, दिखा यार उस जगह पे।
दूर पे उस जगह पे चला कुछ गया वहाँ से, चला कुछ यार। वहीं पे जो सामने दिख रहा है ना, वो क्या है, उसके पास से कुछ गया यार, वहाँ से उस साइड में। कोई जानवर या कुछ और? हाँ, चला कुछ जानवर है इस तरह का। कुछ तो है गड़बड़ी यार यहाँ पे। चले कि निकले बाहर? क्या करें? छोड़ ज़्यादा रिस्क लेना ठीक नहीं है, क्योंकि 12 बजने वाला है। कुछ तो तैयार है, मन को निकलते बाहर।